जब आप अपने दिल की आवाज सुनेंगे ना तो उससे आवाज आएगी लब डब लब डब लब डब। धक धक की आवाज नहीं आती है। जी हाँ, ये शब्द तो हमने और आपने मिलकर के ना जाने कहां से ला दिया है। लेकिन अगर हमारे हार्ट में किसी भी तरीके का कोई भी इशू आ जाए तो उससे आवाज आती है मर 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 मर। ये मैं हंसी मजाक की बात नहीं कर रहा हूं। सिविल वगैरह के एग्जाम में अक्सर ये प्रश्न पूछा जाता है कि स्वस्थ हृदय से कैसी आवाज आती है, तो लब डब, और अस्वस्थ हृदय से कैसी आवाज आती है, तो मर मर की आवाज आती है। लेकिन हमारा जो ये हार्ट है ये अस्वस्थ होता कैसे है? आज के डेट में तो 25, 30, 40 साल के नौजवानों में हार्ट अटैक के चांसेस इतने बढ़ गए हैं, इतने केसेस देखने को मिलते हैं कि फिर मत पूछिए। तो सवाल यह है कि हार्ट अटैक के केसेस बढ़े क्यों हैं और हर हार्ट अटैक मौत नहीं होती है, इसको हम कैसे जाने? बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जो हम घर बैठे भी जान सकते हैं। हार्ट अटैक से पहले लक्षण हमें साफ साफ दिखाई देते हैं, फिर हम अलर्ट क्यों नहीं होते हैं? और बड़ा सवाल वही है कि हार्ट अटैक के केसेस 25 से 30 और 40 साल के लोगों में क्यों ज्यादा बढ़ गया है। तो आज बात इन्हीं 3-4 पॉइंट पे करेंगे कि हार्ट अटैक होता कैसे है और ये नए उम्र के लोगों में हार्ट अटैक के केसेस क्यों बढ़े हुए हैं। और आपकी उम्र चाहे भी जितनी हो, 25 से लेकर 80-90 साल के लिए, आपके लिए आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो बात शुरू करते हैं शुरू से एकदम, कि जो हमारा प्यारा सा जो हार्ट है, हृदय है, ये वाकई इसे कहते हैं दिल है। पूरे शरीर का दिल है। मतलब यह है कि पूरे शरीर को जिंदा रखना है तो हार्ट सप्लाई देगा, ब्लड की सप्लाई देगा, तो पूरे शरीर का, पूरे जिस्म का एक एक पार्ट जो है वो सही सलामत काम करेगा। तो सीधी सी बात, तो सब लोग जानते होंगे कि हार्ट का काम है पूरे जिस्म को ब्लड की सप्लाई देना। लेकिन इसमें आप लोगों ने देखा होगा कि हमारे जिस्म में जितनी भी नसें होती हैं वो कुछ हरी या नीली दिखाई देती है और कुछ लाल दिखाई देती हैं। तो हरी क्यों दिखाई देती हैं, हरी या ब्लू जिस भी कलर में, या फिर लाल क्यों दिखाई देती है, वो भी अभी क्लियर हो जाएगा। तो जरा इसको देख लीजिएगा, ये हमारा हार्ट है। हार्ट 4 चेंबरों में बटा होता है। राइट साइड में 2 चेंबर और लेफ्ट साइड में 2 चेंबर। राइट साइड में ऊपर और नीचे, तो ऊपरी को कहते हैं आर्टरिया और निचले वाले हिस्से को कहते हैं वेंट्रिकल। तो ऊपर आर्टरिया 2 और नीचे वेंट्रिकल 2। अब इस राइट आर्टरियम और इसे कहते हैं राइट वेंट्रिकल्स, लेफ्ट आर्टरियम और लेफ्ट वेंट्रिकल्स। ये तो आपको बात समझ में आ गई। अब होता यह है कि हमारे शरीर से जो ब्लड है वो यहां आता है। अब जब यहां आता है तो उसमें ऑक्सीजन नहीं होता है, तो जब ऑक्सीजन नहीं होता है तो वो ब्लड जो है ब्लू या डार्क ग्रीन आपको दिखाई देता है। अब यहां से ब्लड यहां आता है। अब यहां से लंग्स जुड़ा होता है, फेफड़ा यहां जुड़ा होता है, और जब हम सांस लेते हैं तो सांस कहां, फेफड़े में। अब ब्लड जब फेफड़े में गया तो वहां ऑक्सीजन था, ऑक्सीजन उसमें मिल गया। अब ऑक्सीजन मिल करके तब जाके आया यहां पर। अब जब ऑक्सीजन मिल गया तो फिर उसी ब्लड का रंग अब रेड हो गया, लाल दिखाई देने लगा। तो यहां से ब्लड अब यहां आएगा, यहां से फिर पूरी बॉडी में फिर सप्लाई हो जाएगी। कुल मिला के बात यह है कि जिसमें ऑक्सीजन नहीं होता है वह ब्लू या ग्रीन दिखाई देता है, और जिसमें ऑक्सीजन होता है वो रेड दिखाई देता है। इतनी बात तो समझ में आ गई। ये रहा हमारे पूरे बॉडी पार्ट को चलाने का तरीका। लेकिन हार्ट भी तो चल रहा है, ये बेचारा दिल भी तो काम कर रहा है। और दिल बंद मुट्ठी के समान होता है, 300 ग्राम का होता है, 300 ग्राम का। राइट वाला हिस्सा वह 220 ग्राम का होता है, लेफ्ट वाला हिस्सा 80 ग्राम का होता है। एक दिन में 1 लाख से ज्यादा बार वो धड़कता है, यानी कि लब डब लब डब लब डब की आवाज करता है। और पूरे एक दिन में 7000 लीटर से ज्यादा ब्लड पंप करके बॉडी को सप्लाई करता है। लेकिन ये ब्लड अपने चलने के लिए क्या करता है? इसे भी तो ब्लड चाहिए, इसमें भी तो ब्लड और ब्लड के साथ ऑक्सीजन चाहिए। ये भी तो एक सेल है, ये भी तो एक टिश्यू है। अब इसको चलाने के लिए जो पतली पतली नसें बनी हुई हैं, इन्हीं नसों को कहा जाता है कोरोनरी आर्टरीज। क्या कहा जाता है? कोरोनरी आर्टरीज कहा जाता है। तो ये जो कोरोनरी आर्टरीज हैं, ये सिर्फ और सिर्फ उन नसों को कहा जाता है जो नसें हार्ट को सप्लाई देती हैं, उसे जिंदा रखने के लिए सप्लाई देती है। तो अब यहां से बातें आपको क्लियर होंगी। अगर पूरी बॉडी में जो नसें दौड़ी हैं, उन नसों में किसी तरीके का ब्लॉकेज आ जाए तो हम
हमारे बॉडी का वो पार्ट जो है, वो हिस्सा है, वो डैमेज होगा। अगर मान लीजिए हाथ में जो नसें दौड़ी हैं, नसें में ब्लॉकेज है तो हार्ट डैमेज होगा ना, पैर में होगा तो पैर डैमेज होगा ना, हार्ट तभी डैमेज होगा जो कोरोनरी आर्टरीज में अगर किसी भी तरीके का ब्लॉकेज है तो हार्ट डैमेज होता है। इतनी बात तो समझ में आ गई होगी आपको। अब जरा ये देखिएगा, ये डायग्राम देख लीजिएगा। हमारे हार्ट में 4 वाल्व भी होते हैं। अक्सर आप सुनते होंगे फला का वाल्व चेंज हुआ है। अब ये जो है एक चैम्बर है, इसे कहते हैं राइट एट्रियम। ये एक चैम्बर है, इसे कहते हैं राइट वेंट्रिकल्स। ये एक चैम्बर आपको दिखाई दे रहा है, लेफ्ट आर्टरियम। और एक चैम्बर ये है, इसे कहते हैं लेफ्ट वेंट्रिकल्स। वाल्व देखिएगा, ट्राइकैस्पिड वाल्व ये जो आपको दिखाई दे रहा है। एक वाल्व आपको यहां दिख रहा होगा, ये ब्लड जब इस नली से जाएगा लंग्स में, इसको कहते हैं पल्मोनरी वाल्व। और एक वाल्व आपको यहां पर ये देखिएगा, ये दिखाई दे रहा है यहां पर, एक यहां जाएगा, ये इसे कहते हैं आर्टरिक वाल्व। और एक वाल्व यहां होगा, इसे कहते हैं मिट्रल वाल्व। ये 4 अलग अलग वाल्व हैं। अब मैंने कहा ना कि वो लब डब की आवाज आती कहां से है। कभी कभी जब आपसे कोई पूछे ना कि जो हर्ट्स, अगर आप धक धक ही मान लेते हैं, चलिए भी ठीक है, तो धक धक की या लब डब की आवाज आती कहां से है, तो याद रखिएगा ये जो वाल्व है ना, ऐसे चिपक कर फिर खुलता है, ऐसे ऐसे, जैसे दरवाजा ना ऐसे बंद हुआ खुला, बंद हुआ खुला, यहां से लब डब लब डब लब डब ऐसे आवाज आती है। और वो जब खुलेगा तो ब्लड की सप्लाई होगी, फिर बंद हो जाएगा, ऐसे हार्ट ऐसे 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 करता है। तो यहां से आवाज आती है। ये क्लियर हो गई बात। अब एक चीज अब ध्यान से सुनिएगा। अब ये जो हार्ट को सप्लाई देने वाला कोरोनरी आर्टरीज है ना, यानी कि हार्ट की वो पतली पतली नसें, अगर उसमें ब्लॉकेज आ जाए। अब ब्लॉकेज कैसे आता है? मैं जब वीडियो शुरू कर रहा था तो उसमें कहा था ना कि 25, 30, 40 साल के नौजवानों में हार्ट अटैक के केसेस ज्यादा बढ़े हैं। पहले भी होता था, लेकिन पहले इतने स्ट्रेस नहीं थे, पहले इतने नशे के बच्चे आदी नहीं हुआ करते थे, इतने ज्यादा टेंशन और प्रेशर में बच्चे नहीं जिंदा रहते थे आज से 25-30 साल पहले। इसीलिए हार्ट अटैक के केसेस नहीं पाए जाते थे। अब वो स्ट्रेस बढ़ा है, टेंशन बढ़ा है, प्रेशर बढ़ा है, नशे की लत बढ़ी हुई है, सिगरेट स्मोकिंग, ड्रिंकिंग सब कुछ बढ़ा हुआ है, तो केसेस बढ़े हैं। तो बच्चों में पाया जाता है। अब होता क्या है, अब ये जो नसें हैं, अब इन नसों में जब ब्लड सर्कुलेशन होता है तो इन नसों की दीवारों में कोलेस्ट्रॉल इकट्ठा होता है। अब कोलेस्ट्रॉल क्या है? एक चिपचिपा हल्का पीला सफेद एक पदार्थ होता है, फैट समझ लीजिएगा। अब नसों में जमेगा, ब्लड सर्कुलेशन जहां भी ब्लड दौड़ेगा तो उसकी नसों के किनारे किनारे वो जमता है। अब वो जमता कैसे, इकट्ठा कब से होता है? वो 20 साल की 18 साल की उम्र के बाद से इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। अब 20 और 18 साल के बाद से ही क्यों? जब तक बच्चों की हाइट बढ़ रही होती है तब तक कोलेस्ट्रॉल इकट्ठा नहीं होता है, लेकिन जब हाइट रुक गई तो कोलेस्ट्रॉल जो है वह इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। नसों में, आर्टरीज के दीवारों पर वो इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। ठीक है, इतनी बात तो समझ में आ गई। अब कोलेस्ट्रॉल चूंकि ब्लड में घुल नहीं सकता, तो उसको ले जाने और ले आने का काम कौन करता है? तो उसको ले जाने का काम करता है लिपोप्रोटीन। अब हर कोलेस्ट्रॉल खराब नहीं होता है, एक गुड कोलेस्ट्रॉल भी होता है और एक बैड कोलेस्ट्रॉल भी होता है। तो लिपोप्रोटीन जो होता है, एक होता है एलडीएल यानी कि लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन, इसे ही कहते हैं खराब कोलेस्ट्रॉल यानी कि बैड कोलेस्ट्रॉल। ये ला करके इकट्ठा करेगा। अभी मैं इमेज आपको दिखा रहा हूं वो कैसे इकट्ठा करेगा। और एक होता है एचडीएल यानी कि हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन। ये क्या करता है, यहां जो इकट्ठा होता है इसको वापस लेकर लीवर में सप्लाई कर देता है। अच्छा, एक और बात सुनिएगा ध्यान से। ये कोलेस्ट्रॉल जो है वह आपके लीवर में बनता है। हमारे बॉडी में जितने भी कोलेस्ट्रॉल है ना, 80% कोलेस्ट्रॉल लीवर में बनता है, 80% कोलेस्ट्रॉल। और बाकी 20% कोलेस्ट्रॉल हम लोग बाहर से खाते हैं। और कोलेस्ट्रॉल हमारे बॉडी के लिए बहुत जरूरी भी है। कोलेस्ट्रॉल ही हमारे ये सेल्स है ना, ये जो त्वचा है, त्वचा अगर मुलायम है, इसके नीचे वसा है, फैट है, तभी जाकर मुलायम है। हम बहुत अच्छे से, हमारी त्वचा फट नहीं रही है, कोलेस्ट्रॉल है तभी जाकर नहीं फट रही है। विटामिन डी का संश्लेषण हो रहा है, कोलेस्ट्रॉल की वजह से होता है। बहुत सारे हार्मोन्स अगर बन रहे हैं तो कोलेस्ट्रॉल की वजह से बना है। तो कोलेस्ट्रॉल हमारी बॉडी में जरूरत भी है। लेकिन अब वही ज्यादा हो जाए कोलेस्ट्रॉल तो फिर वहां इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। ठीक है, तो ये क्या करता है, लिपोप्रोटीन जो है कोलेस्ट्रॉल होता है कि वो आपके आर्टरीज में इकट्ठा करेगा, जमाएगा, ब्लॉकेज बढ़ाएगा।
और एक वो है कि वहां से इकट्ठा करके लीवर में भेज देगा। अब लीवर में भेज देता है, लीवर के पास स्टोर रहता है। अभी लीवर के पास स्टोर इसलिए रहता है कि जब हम कभी फैट कम खाए, हम कभी खाना ही नहीं खाए, लेकिन हमारे सेल्स को, हमारी कोशिकाओं को हमें जरूरत तो है ना, तो लीवर जरूरत के हिसाब से उतना उतना वो सप्लाई करता रहता है, इसलिए लीवर में वो इकट्ठा रहता है। अब आते हैं सीधे इमेज पे। अब ध्यान से समझिएगा, ये ब्लड सप्लाई होता है नसों में। अगर इसको मान के चलिए कि यही है कोरोनरी आर्टरीज है, तो इसमें ब्लड की सप्लाई हो रही है। अब क्या है, ये कोलेस्ट्रॉल, ये देखिएगा ये इकट्ठा हुआ है, अब इकट्ठा हुआ, इधर से इकट्ठा हो रहा है, इधर से। एक छोटे इमेज में बना दी, ये पूरे नसों में इकट्ठा होता है, कहीं ज्यादा हो सकता है, कहीं कम हो सकता है, ये इकट्ठा ऐसे होता रहता है। अब देखिए 20 साल की उम्र में मैंने कहा ना कि 20 साल की उम्र से ही कोलेस्ट्रॉल उसमें इकट्ठा होना शुरू हो जाता है, यानी कि ब्लॉकेज बढ़ना शुरू हो जाता है। दरअसल आप कभी जब जांच वगैरह कराने जाते हैं ना, तो कहते हैं 60% या 20%, 70%, 80% ऐसे होता है। तो देखिए ब्लड सप्लाई के लिए 10% जरूरी है, उतना तो 100% जरूरी है। यानी कि इसकी जितनी भी चौड़ाई है, अगर 10% का रास्ता मिल गया तो ब्लड का सर्कुलेशन बनता रहेगा, चलता रहेगा, ब्लड में कोई परेशानी नहीं होगी। 10%, लेकिन ये डेंजरस जोन है, डेंजरस जोन है। अब मतलब कि 10% की जरूरत है तो आप 90% बंद कर दिए 10% में जाए, ना ना ना, इसी बात नहीं। मतलब ये एक डेंजरस जोन है। तो कुल मिला के है कि 10% अगर बढ़ गया कोई बात नहीं, 20% बढ़ गया कोई बात नहीं, 30% बढ़ गया कोई बात नहीं, यहां तक तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि हमारे में कोलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है। हमें कोई ऐसा लक्षण पता ही नहीं चलेगा, हमें लगेगा एकदम हम फिट एंड फाइन है। ये पता कब चलेगा, जब ये इकट्ठा होते होते कोलेस्ट्रॉल 70% इकट्ठा हो जाता है तो पता चलेगा। 70% इकट्ठा हो जाएगा तो पता चलेगा। कब पता चलेगा, 70% पर जब हम दौड़ते हैं और दौड़ने से जब हमारी सांसें फूलने लगती हैं, हम थक जाते। मान के चलिए कि आपको 20 कदम कोई दौड़ा दे, 20 कदम की मैं बात कर रहा हूं, 20 कदम कोई दौड़ा दे और 20 कदम जाते आप थक हार के बैठ जाए, तो मान के चलिए कि वो पहला लक्षण है कि आपके कोरोनरी आर्टरीज में 70% कोलेस्ट्रॉल इकट्ठा हो चुका है। अब 70% कोलेस्ट्रॉल इकट्ठा हुआ है तो हार्ट अटैक के चांसेस आप में बढ़ रहे हैं। अच्छा, इसको थोड़ा सा हम अलग तरीके से डायग्राम से समझते हैं। ये देखिएगा ध्यान से, हार्ट अटैक आता कैसे है। ये मान के चलिए कि ये मैंने एक नस बना दिया, इसे कहते हैं कोरोनरी आर्टरीज कह लीजिएगा, ये नसें हैं। अब ये नस हो गया, अब यहां पर कोलेस्ट्रॉल बढ़ने लगा, ऐसे बढ़ा तो 10% बढ़ा, कोई बात नहीं, ब्लड की सप्लाई जो है वो चल रही है। एक अलग से कलर ले लूं मैं, ये देखिएगा ये ब्लड की सप्लाई जो है यहां पर चल रही है, ब्लड की सप्लाई जो है चल रही है। लेकिन अगर ये 20% बढ़ जाए, 20% बढ़ जाए कोई परेशानी नहीं, 30% बढ़ जाए कोई परेशानी नहीं है, 40% बढ़ जाए कोई परेशानी नहीं है, ब्लड की सप्लाई बिल्कुल नहीं रुक रही है। और ब्लड की सप्लाई जब तक नहीं रुक रही है, आपका हार्ट फर्स्ट क्लास काम कर रहा है, फर्स्ट क्लास काम कर रहा है। अब आपको परेशानी होगी कब और पहला लक्षण कब दिखाई देगा। देखिए हार्ट अटैक में परेशानी यही है कि 70% के बाद ही पहला लक्षण पता चलता है। हार्ट अटैक की सबसे बड़ी परेशानी यह है, 60% तक कोलेस्ट्रॉल इकट्ठा हो चुका है, हमको पता ही नहीं चलता है। तो ये देखिएगा, ये 70% अगर यहां इकट्ठा हो जाए, 70% ऐसे इकट्ठा हो गया, ये 70%, सिर्फ 30% रास्ता खुला हुआ है, ऐसे कोलेस्ट्रॉल इकट्ठा हो गया, 30% का रास्ता खुला हुआ है। अब यहां पहला लक्षण आपको दिखेगा, पहला लक्षण क्या दिखेगा, आपको सिर्फ 20 कदम दौड़ा दिया जाए, आप 20 कदम दौड़ते हाफ के बैठ जाते हैं, आप एकदम पसीना पसीना हो जाते हो, आपकी सांसें फूलने लगती है, वो पहला लक्षण है। तो हमें ये लगता है कि उम्र के ऐसे पड़ाव में पहुंच गए हैं कि हम 20 कदम दौड़ नहीं पा रहे हैं। या फिर जो अगर 20, 30, 40 साल की उम्र वाले बच्चे हैं तो उनको ये लगता है कि हम तो कभी दौड़े ही नहीं थे, इसलिए हम दौड़ नहीं पाते। नहीं, ऐसी बात नहीं है, ये पहला लक्षण है। और मैंने कहा ना कि 20 साल की उम्र से ही कोलेस्ट्रॉल इकट्ठा होना शुरू हो गया है, तो अगर आपकी उम्र 30, 35, 40 साल है तो ये चांसेस ज्यादा है कि ये 70% वाली कैटेगरी में आप आ गए। अच्छा, ये कोलेस्ट्रॉल बढ़ क्यों रहा है, कंटिन्यू बढ़ क्यों रहा है, सब में तो नहीं बढ़ेगा, सब में नहीं बढ़ेगा, ये भी याद रखिएगा। अब ऐसा कोई हम कर्म करेंगे कि बहुत बढ़ेगा, अभी मैं बता रहा हूं कि किससे बहुत तेजी से बढ़ता है और कैसे कंट्रोल रहता है, वो भी क्लियर कर दे रहा हूं। तो देखिएगा 70% ये बढ़ गया। अब आप दौड़ेंगे दौड़ेंगे
तो सांसें फूलेंगी, लेकिन अभी भी हार्ट अटैक के चांसेस बने नहीं हैं। अगर ये मान लीजिए 80% बढ़ गया, ये 80% बढ़ गया, ऐसे 80% बढ़ गया। अब 80% बढ़ने का मतलब यह है कि तेजी से आपको चला दिया जाए, सिर्फ तेजी से वही 20 कदम तेजी से चला दिया जाए, या फिर आपसे कह दिया जाए छत पर से कपड़ा उतार के ला दीजिए। छत पर जाने और आने से अगर 80% हो गया है तो छत पर जाने और आने से आपको परेशानी खड़ी हो जाएगी, आपकी सांसें फूलेंगी और आप एकदम बैठ जाएंगे, बेचैन हो जाएंगे, पसीने आने लगेंगे। लेकिन अगर यही 90% बढ़ गया, 90% ऐसे कोलेस्ट्रॉल इकट्ठा हो गया है, ये ब्लड जाने का जो रास्ता है वो सिर्फ कितना बचा हुआ है, वह सिर्फ बचा हुआ है 10%। तो ये जो कंडीशन बनती है, ये वो कंडीशन है कि आप कमरे से निकल करके अगर बाथरूम जाते हैं तो उतने में आपकी सांसें फूलने लगती हैं। बिस्तर से उतरकर इस रूम से उस रूम में जाते हैं तो आपकी सांसें फूलने लगती हैं, और आपको लगता है कि हमें जिंदगी में तो कोई बीमारी हुई ही नहीं थी, तो सांस फूलने वाली बीमारी है। तो भैया, हर सांस फूलने वाली बीमारी फेफड़े से नहीं जुड़ी होती है, वो हार्ट अटैक के एक लक्षण भी है। ठीक है, अब ये ब्लड की सप्लाई जो है बहुत कम हो गई है। अब ये चांसेस देखिए, वो 70%, 80% और 90%। अब यहां से हार्ट अटैक कैसे आएगा? हार्ट अटैक क्या है? ये जो कोलेस्ट्रॉल ये बढ़ा हुआ है, ये एक झिल्ली से ऐसे बंधा हुआ है, एक झिल्ली से देखिएगा ऐसे बंधा हुआ है, ये एक मेम्ब्रेन से ढका हुआ है। अब जब आप स्मोकिंग करते हैं, ड्रिंकिंग करते हैं, बहुत टेंशन में रह रहे हैं, तो ये क्या है, ये जो नसें हैं, आर्टरीज हैं, ये सख्त होती हैं, ये सख्त होती चाहिए। जब तक वो लूज है, जब तक लूज है, तो ये जो मेम्ब्रेन है, ये जो झिल्ली, ये फटती नहीं है। लेकिन मैंने बताया ना कि आप स्मोकिंग जबरदस्त करते हो, ड्रिंकिंग करते हो, बहुत टेंशन में लेते हो, बहुत प्रेशर में रहते हो, नींद आपको नहीं आती हो, तो ये जो हाई बीपी आपकी अगर हो गई, ब्लड सर्कुलेशन बहुत तेजी से चल रहा, तो ये नसें जो है धीरे धीरे करके सख्त हो जाती, और जब सख्त चीजें होंगी तो जाहिर सी बात है जो चीजें सख्त होती है वो टूटती भी है। जब तक वो कोमल है, नाजुक है, तब तक नहीं टूटती है। तो जब तक नहीं टूटी तब तक तो 90% पे भी आपका काम चल रहा था। लेकिन अगर वो सख्त हो गई हैं तो 70% और 60% भी आपके लिए जानलेवा हो सकता है। जो ही ये मेम्ब्रेन है, ये झिल्ली फटी, तो यहां से एक ये कोलेस्ट्रॉल या फैट का टुकड़ा यहां से निकलेगा और ब्लड के साथ यहीं चला जाएगा, ब्लड के साथ ये बहने लगेगा। अब बहेगा, यहां मान लीजिए रास्ता खुद ही पहले से बंद है, 10% यहीं से बड़ा टुकड़ा निकला, यहीं पे रुक गया जाकर के, अब यहीं फंस गया जाकर के। अब जब ये फंस गया, जैसे मान के चलिए यहीं पे पतला सा रास्ता है, अब यहां से कोई टुकड़ा निकलेगा आकर के यहीं फंस गया, और जो ही फंसा ब्लड की सप्लाई बंद, और ब्लड की सप्लाई बंद तो हार्ट बेचारा मर गया। लेकिन हर हार्ट अटैक जानलेवा नहीं होता, अभी उसको भी बता रहा। तो अब आपको बात समझ में आई कि 25 से 30 साल 40 साल के लड़कों में भी हार्ट अटैक के केसेस क्यों बढ़ रहे हैं? सिर्फ इसीलिए ना कि कोलेस्ट्रॉल 20 साल की उम्र से ही बढ़ता है। अब 20 साल की उम्र से ही हम ड्रिंकिंग या स्मोकिंग या हाई प्रेशर में जिंदगी जी रहे हैं, हाई बीपी के मरीज हो चुके हैं, तो ये कभी भी ये फट सकता है, ये झिल्ली मेम्ब्रेन है, और जो ये कोलेस्ट्रॉल इकट्ठा है वो यहां से निकलेगा, कहीं जाके फंस जाएगा, और जब फंसेगा तो कहानी खत्म। ठीक, अब जरा इसको देख लीजिएगा कि हर हार्ट अटैक जानलेवा क्यों नहीं होता है। अब इस तरीके से देखिएगा, ये जो कोरोनरी आर्टरीज है, पहले एक मेन सप्लाई है, और मेन सप्लाई यहां से आके अलग अलग ब्रांचेज में बढ़ जाएगी, अलग अलग ब्रांचेज में बढ़ जाएगी। अगर जो कोरोनरी आर्टरीज में जो प्लॉक हुआ है, यानी कोलेस्ट्रॉल जो इकट्ठा हुआ है, अब वो कहां हुआ है? मान लीजिए यहां हुआ है, अब ध्यान से देखिएगा यहां हुआ है, अगर यहां हुआ है, अब सप्लाई जो हो रही है, प्लॉक यहां इकट्ठा हुआ है, अगर यहां से रास्ता बंद हो गया ब्लड सप्लाई का, तो सिर्फ ये वाली नस डैमेज हो गई, सिर्फ ये वाली नस डैमेज हो गई, तो हार्ट का एक हिस्सा डैमेज होता है, तो मौत नहीं होती है। आप परेशान हो जाएंगे, हॉस्पिटल में जाएंगे, फिर ठीक होकर के घर आ जाएंगे। अगर यहां हुआ, मान ली यहां हुआ, तो अब यहां जब हो गया, तो अब ये पूरी ये वाली सप्लाई बंद हो गई, ये वाली सप्लाई बंद हो गई, ये वाली सप्लाई बंद हो गई, ऐसे ये पूरी सप्लाई बंद हो गई यहां से इतनी। ठीक है, अभी भी आपकी मौत नहीं होगी। लेकिन अगर वो प्लॉक यहां इकट्ठा हुआ है, अगर वो प्लॉक यहां इकट्ठा हो गया, तो अब यहां इकट्ठा होने से इस पूरे पार्ट की सप्लाई बंद हो गई,
और फिर 100% आपकी डेथ होनी तय है। क्यों? क्योंकि हार्ट 1 सेकंड में बंद हो जाएगा। हार्ट में सप्लाई ही नहीं, पूरा का पूरा हार्ट बंद। एक हिस्सा डैमेज हुआ तब तो ठीक है, लेकिन पूरा हार्ट ही बंद हो गया तो क्या करेंगे? वही चीज देखिएगा यहां पर दूसरे इमेज में दिखाने की कोशिश की गई है। अगर यहां प्लाक बना हुआ है तो ठीक भाई, ये वाला रास्ता डैमेज होगा, एक सेल्स, एक आर्टरीज बंद होगी, एक हिस्सा डैमेज होगा, कोई बात नहीं, हम मरेंगे नहीं। लेकिन अगर यहां पर प्लाक इकट्ठा हुआ है तो ये पूरा का पूरा हो सकता है अभी भी नहीं मरेंगे, लेकिन अगर मान लीजिए यहीं इकट्ठा हो गया प्लाक तो पूरा का पूरा ये सिस्टम फेल हो जाएगा और फिर कहानी हमारी खत्म हो जाएगी। तो ये जो चीजें हैं, अब इसके लिए हमें करना क्या? जब भी हमारी उम्र 20 से ज्यादा होती है तो कोलेस्ट्रॉल बनने शुरू हो जाते हैं। अब जब भी हमें थकान लगे तो हम घर पर भी एक बार चेक कर सकते हैं कि कहीं उस कंडीशन में तो नहीं है। अब याद रखिएगा, हम क्या करें, छत पर 2 बार 3 बार ऊपर नीचे जा जाएं और हम अपने आप को चेक कर सकते हैं कि हमारी सांसें तो नहीं फूल रही हैं। देखिए, जब भी जिस कंडीशन में सांसें आपकी फूल रही हो तो एक बार आप डॉक्टर से जरूर दिखाइएगा। स्मोकिंग आप करते हैं तो उसको कम कर दीजिए, छोड़ दीजिए भाई, हो सके तो छोड़ दीजिए। ड्रिंकिंग है, छोड़ दीजिए। अब मैं ये कहूं कि आप टेंशन मत लीजिए तो थोड़ा सा अभी लोग मजाक उड़ा देंगे, लेकिन सच्चाई है, इसलिए कि आज के डेट में कौन है कि जो टेंशन नहीं ले रहा है। फिर भी टेंशन ना लीजिए, जितना ही स्ट्रेस लेंगे, जितना टेंशन लेंगे तो हमारी कोरोनरी आर्टरी जो है वो सख्त होती है, उसके मेम्ब्रेन जो है सख्त होते हैं, तो जो सख्त होते हैं तो उसके फटने के चांसेस ज्यादा हो जाता है। फिर उसके बाद से कोलेस्ट्रॉल को कम कीजिए। 80% कोलेस्ट्रॉल तो आपकी ऑलरेडी आपकी बॉडी में बन ही रहा है, फिर 20% एक्स्ट्रा लेने की क्या जरूरत है? मतलब है कि जितनी भी तरीके के जो मांस होते हैं उसमें कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है, उसको जितना कम से कम हो वो ले लीजिए। फिर उसके बाद से पनीर हाई कोलेस्ट्रॉल है, जितने भी नट्स होते हैं, जितने भी, वो चाहे आपके मूंगफली ही क्यों ना हो, उसमें हाई कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है। दूध में हाई कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है। तेल वाली चीजें हैं, कम से कम तेल खाइए, अब इसमें हाई कोलेस्ट्रॉल होगा। तो यही 20% है, अगर इसको खाएंगे तो कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा ही बढ़ेगा। फाइन मैं ये कहूं कि शुद्ध शाकाहारी बनिए तो ज्यादा से ज्यादा बेहतर है। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा कि हार्ट अटैक होता कैसे है। अब हार्ट अटैक से बचने के लिए हम अपने तरीके से कुछ ना कुछ चीजें तो हम लोग कर ही सकते हैं। हम एक्सरसाइज कर सकते हैं, बहुत हाई एक्सरसाइज नहीं, हाई एक्सरसाइज करने से भी आजकल सुनने में आता है कि जिम जाने वाले को भी हार्ट अटैक होता है। तो हाई एक्सरसाइज से क्या है, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है। ऑलरेडी आप में प्लाक इकट्ठा हुआ है, ऑलरेडी आप में कोलेस्ट्रॉल, हाई कोलेस्ट्रॉल के हो चुके हैं आप, फिर जब ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाएगा, जब जिम जाएंगे तो फिर वहां भी हार्ट अटैक के चांसेस बढ़ते हैं। बहुत टफ एक्सरसाइज नहीं, हल्की फुल्की एक्सरसाइज करते रहेंगे तो जो ब्लड सर्कुलेशन परमानेंट बना रहेगा। उम्मीद करता हूं तो आपको वीडियो मेरा अच्छा लगा होगा। और हार्ट अटैक होता क्या है, हार्ट अटैक, अब जब पूरी वीडियो में आपको कौन सा हिस्सा ज्यादा अच्छा लगा ये कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आप अगर 30 साल से ऊपर के हैं, आप, अपनी बॉडी आपकी है, ये प्यारा सा दिल है, अब इसकी तो सुना जाए, इसके साथ खिलवाड़ क्यों? मिलते हैं समझदार टॉपिक के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए।